Good morning, my dear students. I am your EVS teacher. Today I am going to discuss about lesson number 7, Amazing Animal Senses. Students, I think you all know about your sense organs like ears, eyes, nose, skin and tongue. Sense organs helps us to be aware of our surroundings. Animals also have sense organs that help them to locate food, communicate with each other and protect them from danger. Animal senses. Like all other living things, animals also need food to survive, grow and get energy. They use their sense organs to get food as well as to avoid danger. Animals jo hai apne sense organs ko kyun use karte hain to get food and to avoid danger. Animals sense the environment around them by touching, seeing, hearing, smelling or tasting. Some of their sense organs may be more well developed than the others. A simple experiment can explain this. Put some sugar crystals on the floor. After some time, you will see 100 of ants near the sugar. It is their sense organs that help them to locate the sugar crystals. First is sense of smell. First, kya hai animals ki sensing power, smelling, smell ki sensing power. A strong sense of smell helps dog to locate food and other things. Dog ki jo smell, sense of smell hoti hai, wo sabhi animals se zyada hoti hai. That's why dog kya hai? Dogs are often seen sniffing at things. Isiliye hum log dekhte hain ki dog jo hai zyadatar har cheez ko sniffing karte hain, soonghte hain. It is because of this ability that they are used to detect bombs, drugs and other things by the police and for rescue operations. Second, snakes and lizards smell with the help of their tongue. Snakes or lizards kya hai? Wo kaise smell karte with the help of their tongue. They keep flickering their tongue to send scent particles to a pair of sense organs located at the roof of their mouth. Next one, mosquitoes smell human odor with their antenna and move to bite us. Mosquitoes ke upar kya hai? Unke head ke upar antenna hote hain jisse unko humans ke ब्लड की जो स्मेल आती है इसलिए वो क्या करते हैं ह्यूमंस को बाइट कर देते हैं ठीक है. नेक्स्ट इज सेंस ऑफ साइट. द आईज ऑफ क्रोकोडाइल्स आर प्लेस्ड ऑन द टॉप ऑफ देयर हेड टू बी एबल टू सर्च फॉर देयर प्रे अबव वाटर. क्रोकोडाइल्स की जो है सेंस साइट ऑफ सेंस जो है ज़्यादा होती है क्योंकि उनकी जो आईज होती हैं उनके हेड के बिल्कुल ऊपर होती है जिससे वो क्या करते हैं जिससे वो अपने प्रे को सर्च करने में ईजी फील करते हैं ठीक है. नेक्स्ट है मेंबर्स ऑफ द कैट फैमिली लाइक टाइगर्स कैट्स एंड लेपर्ड्स कैन सी वेरी वेल इन द डार्क. जो कैट फैमिली है जैसे टाइगर्स हैं लेपर्ड्स हैं इनको डार्क में बहुत अच्छे से विजिबल होता है एवरीथिंग दे कैन सी प्रॉपरली. नेक्स्ट बर्ड्स ऑफ प्रे लाइक वल्चर्स ईगल्स एंड हॉक्स हैव अ शार्प विजन. इट हेल्प्स देम टू सी द स्मॉलेस्ट प्रे फ्रॉम अ वेरी लॉन्ग डिस्टेंस. इनकी जो आई साइट होती है वो बहुत ज़्यादा शार्प होती है इसलिए ये अपने प्रे को बहुत ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस से भी देख सकते हैं. नेक्स्ट है सेंस ऑफ टच. कुछ एनिमल्स में सेंस ऑफ टच पावर जो है बहुत ज़्यादा होती है जैसे कि विस्कर्स और मॉस्टेक ऑफ कैट्स द हेल्प्स देम टू फाइंड देयर वे अराउंड इन द डार्क. कैट्स की जो मॉस्टेक होती है मॉस्टेक मीन्स मूछें जो उनकी नोज के नीचे जो हेयर होते हैं वो क्या करते हैं उनको डार्क में अपना वे फाइंड करने में हेल्प करते हैं. द हेयर ऑन द विंग्स ऑफ बटरफ्लाईज हेल्प देम टू डिटेक्ट चेंजेस इन द एयर प्रेशर. बटरफ्लाईज के विंग्स के ऊपर छोटे छोटे हेयर होते हैं जो उनको हेल्प करते हैं जैसे एयर प्रेशर को चेंज करने के लिए ठीक है. नेक्स्ट फिश हैव सेंस ऑर्गन्स अलोंग द हेड एंड द बॉडी. फिश के जो सेंस ऑर्गन्स होते हैं वो उनकी बॉडी में भी होते हैं हेड पे भी होते हैं. दे इनेबल द फिश टू फील द चेंजेस इन द प्रेशर ऑफ वाटर. जैसे कोई भी चेंज होता है वाटर प्रेशर में तो उनको वो फील हो जाता है वो इजीली फील कर सकते हैं उसको. दिस हेल्प्स द फिश टू मूव एंड फाइंड देयर प्रे इन वाटर. ये फिश की हेल्प करता है वाटर में अपने प्रे को फाइंड करने के लिए. प्रे मतलब शिकार को फाइंड करने के लिए. नेक्स्ट है सेंस ऑफ टेस्ट. द इंटायर बॉडी ऑफ अर्थवर्म्स इज कवर्ड विद टेस्ट बर्ड्स. अर्थवर्म की जो पूरी बॉडी होती है वो किससे कवर्ड है टेस्ट बर्ड से. दे टेक इन फूड थ्रू देयर वाइल मूविंग. जैसे जैसे वो मूव करते हैं वो क्या करते हैं अपना फूड लेते हैं. उनको मतलब टेस्ट आता है अपने फूड का. जैसे वो मूव करते हैं उनको टेस्ट आता है अपने फूड का तो वो फूड जो है अपने स्मेल के थ्रू टेस्ट के थ्रू ले लेते हैं.
नेक्स्ट है सेंस ऑफ हियरिंग. स्पाइडर्स एंड कॉकरोचेस डिटेक्ट साउंड विद द हेल्प ऑफ देयर हेयर प्रेजेंट ऑन देयर लेग्स. उनकी लेग्स के ऊपर हेयर होते हैं जिससे उनको साउंड डिटेक्ट मतलब डिटेक्ट साउंड को सुन सकते हैं. ठीक है. ग्रास ऑपर्स हैव हेयर ऑल ओवर द बॉडी टू डिटेक्ट साउंड. ग्रास ऑपर्स के पूरी बॉडी पे हेयर होते हैं जो क्या करते हैं टू डिटेक्ट साउंड, साउंड को डिटेक्ट करने में उनकी हेल्प करते हैं. हंटिंग एनिमल्स लाइक कैट्स डॉग लेपर्ड्स एंड लॉयंस हैव एन एक्सीलेंट सेंस ऑफ हेयरिंग. ये जो हंटिंग एनिमल्स हैं जैसे कैट्स हैं डॉग्स हैं लेपर्ड्स लॉयंस हैं इनकी जो पावर होती है हेयरिंग की वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है. ठीक है. एनिमल्स ऑल्सो स्लीप. आपको पता है जैसे ह्यूमन बींग्स या हम लोग स्लीप लेते हैं जब हम टायर्ड हो जाते हैं हम स्लीप लेते हैं, ऐसे ही एनिमल्स भी स्लीप लेते हैं. लाइक अस एनिमल्स ऑल्सो नीड रेस्ट एंड स्लीप बट दे स्लीप इन डिफरेंट वेज. इनकी जो स्लीपिंग की जो टाइप है वो डिफरेंट है. हर कोई एनिमल जो है डिफरेंट टाइप से स्लीप करता है. लाइक डॉग स्लीप विद देयर आईज क्लोज्ड व्हाइल काउ स्लीप विद देयर आईज ओपन. Bats hang themselves upside down to sleep. Horses sleep while standing and dolphins sleep with the one eye open. Migratory birds sleep while flying. Fish and snakes sleep with their eyes open as they do not have eyelids. नेक्स्ट वन इज एनिमल्स ऑल्सो कम्युनिकेट. आपको पता है जैसे ह्यूमन बींग्स आपस में बातचीत करते हैं कम्युनिकेट करते हैं ऐसे ही एनिमल्स भी आपस में कम्युनिकेट करते हैं. लाइक डिफरेंट वेज से फर्स्ट है डॉग्स कम्युनिकेट थ्रू बार्क्स हॉल्स एंड ग्रॉल्स. सम इंसेक्ट्स लाइक एंट्स कम्युनिकेट थ्रू द स्मेल ऑफ केमिकल्स. मैंने पहले भी आपको एग्जाम्पल दी थी जैसे एंट्स हैं वो क्या है वो कैसे कम्युनिकेट करती हैं वो उनकी सेंस ऑफ स्मेल से. ठीक है. वो स्मेलिंग वो एक ऐसा केमिकल है जो जिससे कि स्मेल लेके वो एक दूसरे के साथ बात कर सकती हैं. ठीक है. फीमेल ग्लो वॉर्म्स कम्युनिकेट विद मेल्स बाय मेकिंग ए सीरीज ऑफ फ्लैशेस. हनी बीज टेल ईच अदर वेयर टू फाइंड फूड बाय फ्लाइंग इन ए स्पेशल डांस लाइक पैटर्न. जैसे हनी बी जो है वो अपना जो फूड ले लेता है जब उसको फूड का पता चलता है फ्लाइंग वो एक डिफरेंट टाइप से डांस करता है. तो मतलब ऐसे उनकी जो कम्युनिकेशन है वो अपनी हनी बीज जो अपनी नेक्स्ट हनी बीज हैं उनको वो बताता है स्पेशल डांस करके कि हमें फूड मिल गया है. ओके स्टूडेंट्स आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस चैप्टर प्रॉपरली. थैंक यू. हैव अ नाइस डे.